गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज जो स्वागत है आप सभी का मेरे एक मिनी ब्लॉग में। मैं दिखा रहा हूँ मैं जहाँ रहता हूँ दिल्ली में पास में बारिश हो रही है, बहुत ज़्यादा हो रही है क्योंकि मौसम पूरा बारिश का आ चुका है और बहुत खूबसूरत लग रहा है। मैं दिखा रहा हूँ खूबसूरत कितना लग रहा है बारिश होने के बाद। आप देख सकते हो दूर दूर तक पूरा लगातार बारिश हो रही है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। फ़ोन में तो उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं हो पा रहा है, हम देख सकते हो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है यहाँ से, बहुत ज़्यादा। आप देख सकते हो ना, बारिश हो गई पिछले 2 दिन से मौसम ख़राब है और आप देख सकते हैं कमाल का दिख रहा है यहाँ से।